हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज मैं एक वायरलेस कीबोर्ड के बारे में बताना चाहूँगा कि ये जो कीबोर्ड है लॉजिस्टिक का कीबोर्ड है। ये आप देख सकते हैं इसमें लॉजिस्टिक का। इसमें मुझे एक बेकार बात लगी है कि हम कभी भी इसका कैप्स लॉक ऑन करते हैं ना, तो इसमें कोई इंडिकेटर वगैरह नहीं है कि इंडिकेट कर सके कैप्स लॉक ऑन है नहीं है। और मैं इसे यूज़ करता हूँ, मतलब काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो मतलब कैप्स लॉक ऑन करने में कभी कैपिटल वर्ड पासवर्ड डालना हो, कुछ भी हो, तो मेरे ख्याल से ये कीबोर्ड सही नहीं है। आप के लिए कुछ हेल्पफुल हो सके इसलिए मैंने ये वीडियो डाला है कि लॉजिस्टिक कीबोर्ड, मतलब अगर कैप्स लॉक ऑन का इसमें कोई ऑप्शन होता तो मतलब बेहतर होता इसमें। तो मुझे ये दिक्कत आई है, जिससे आप भी खरीदते वक्त एक बार देख लें। लॉगिटेक ये कंपनी है, इसका मतलब कीबोर्ड खरीदना मतलब सही नहीं है। इसमें सामने पता नहीं चलता, मतलब इसमें कि कैप्स लॉक ऑन करने में बहुत दिक्कत होती है इसमें। चलो, जिनके लिए भी हेल्पफुल रहेगी दोस्तों, सपोर्ट करें। धन्यवाद।